ताज्या क्लिक करा मधील ठेकेदार आणि राष्ट्रवादी काँग्रेसचे कार्यकर्ते विशाल मखिजा हल्ला प्रकरणी दोषींवर कारवाई होत नसल्याच्या निषेधार्थ उल्हासनगर कॉन्ट्रॅक्टर असोसिएशनच्या वतीने उल्हासनगर मधील विकासकामे बंद ठेवण्याचा निर्णय घेण्यात आलाय यावेळी पोलीस उपायुक्तांची भेट घेण्यात आली आहे तीन दिवसांपूर्वी विशाल मखिजा आणि त्याच्या कामगारांवर सेंटर पार्क हॉटेल या ठिकाणी दहा ते बारा जणांच्या टोळीने हल्ला करण्यात आला होता परंतु यातील दोषींवर कडक कारवाई होत नसल्यानं याच्या निषेधार्थ शहरातील विकास काम बंद ठेवण्याचा निर्णय ठेकेदार असोसिएशनच्या वतीने घेण्यात आलाय आज ठेकेदार असोसिएशनच्या शिष्टमंडळाने पोलीस उपायुक्त आणि आमदार कुमार ऐलानी यांची भेट घेऊन कारवाईची मागणी केली आहे देखिए जैसे कि सबको पता है कुछ दिन पहले एक विशाल मखीजे नाम के कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर कुछ अज्ञात लोगों ने जानलेवा हमला किया था बट हमें ऐसे लग रहा था कि जिस प्रकार कार्रवाई होनी चाहिए थी अभी शहर में सभी गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर जो भी हैं काम करते हैं पब्लिक के लिए गवर्नमेंट के लिए करते हैं उसके बाद भी इस प्रकार की घटनाएँ एक कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर होना ये अच्छी बात नहीं है तो इसी विषय में हमने आज डीसीपी साहब से मुलाकात की और उनको डिमांड किया कि ज़्यादा से ज़्यादा कार्रवाई जो हो सकती है वो आरोपियों के ऊपर की जानी चाहिए और जैसे आने वाले समय में ऐसी घटनाएं फिर ना हो क्या डी सी पी साहब ने हमें बोला है कि हमारी कार्रवाई चल रही है उसके बाद भी आपको क्या चाहिए उसमें शायद आरोपी कल कुछ कम दिखाए गए हैं एफ में तो अभी विशाल जी ने स्टेटमेंट दिया है डी साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि वो हो जाएगा आज के डेट में हमारे उल्लासनगर के मोस्टली सब कॉन्ट्रैक्टर्स ने काम बंद रखे हैं जब तक कोई सख्त कार्रवाई नहीं होती है हम लोग काम नहीं चालू करेंगे ऐसा डिसीजन हमारे चेयरमैन जीतू आउजारी जी ने लिया है सब एम एल एम साहब को फोन करके बोला है कि जितना हो सके कार्रवाई करने के लिए सख्त से सख्त कार्रवाई करने के लिए उन्होंने बोला हुआ है और हम सभी सभी पॉलिटिकल जो भी लीडर थे सबसे मिलेंगे और सबको यही विनंती करेंगे कि हम लोगों के ऊपर जो भी एक्शन हुआ है उसका रिएक्शन उनको करवाना पड़ेगा उनको सख्त कार्रवाई करवानी पड़ेगी आज में आ रहे हैं उनसे भी मिलेंगे हम लोग खासदार साहब से भी मिलेंगे किनिकर साहब से भी मिलेंगे और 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 दूसरे कोई भी पॉलिटिकल लीडर होंगे उनसे सबसे मिल के हम लोग यही विनंती करने वाले हैं एक कॉन्ट्रेक्टर सब लोगों के काम करते है कोई एक पार्टी के नहीं है चुनाव आ रहा है चुनाव में सब काम भूमि पूजन हो चुके हैं इससे में काम बंद करके इसमें हम लोगों को ऐसा नहीं है कि हम लोग पब्लिक को तकलीफ देना चाहते हैं लेकिन ये जो चीज हुई है उसका जान लेवा उसके ऊपर सख्त हमला हुआ है और उसके घर तक लोग पहुंच गए इसकी वजह से हम लोगों ने ये एडिटेशन करने का एक एक दो दिन का हम लोगों ने किया है पन, दे, देशत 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 में को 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 और आगे, आगे कार्रवाई नहीं हुई तो आगे भी करेंगे पुलिस अपने तरीके तरीके से से जो कार्रवाई कर रही है पर काम बंद करने का किस आया दहशत हो गई है सब में के, काम करेंगे कल को हमारे ऊपर भी अटैक आ सकती है इसमें नागरिक को जो प्रॉब्लम हो रहा है समस्या हो रहा है उसका देखिए हम लोग नागरिकों की समस्याओं से हम लोगों को अवगत है उनको तकलीफ होगी हम लोगों को मालूम है लेकिन हम लोगों की यही विनंती है कि उनको जो है सक्त कारवाई करके अच्छे कलम लगा के उनको अरेस्ट करना चाहिए आकाशहाने स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन वर क्लिक करा